This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. हेलो दोस्तों, यदि आप इस आवाज़ से परेशान हैं तो मैं आज आपको ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आपको ये वाली आवाज़ कम्प्लीटली बंद हो जाएगी और आपको गेम प्ले करने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होने वाली है। एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जो सिंपल सिर्फ और सिर्फ एक ही क्लिक से आपकी ये आवाज़ कम्प्लीटली बंद कर देगी और आप कभी भी मैच खेलोगे तो आपको ये वाली आवाज़ बिल्कुल भी परेशान नहीं करने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, ट्रिक जानने से पहले हमारे चैनल देसी रिव्यू को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करे बिना नहीं जाइएगा। तो अब मैं बताता हूँ आपको ये ट्रिक। सबसे पहले हमको क्लिक करना है पबजी की मेन सेटिंग्स में। तो हम क्लिक करते हैं। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद हमको बेसिक्स में जाना है। बेसिक्स में सबसे नीचे स्क्रॉल करते करते आपको एक सेटिंग मिलेगी जिसका नाम होगा स्पॉन आइसलैंड ब्रॉडकास्टिंग। बस आपको इस फीचर को बंद कर देना है और जैसे ही आप इस फीचर को बंद कर देते हैं फिर आपको गेम के अंदर कोई भी अनाउंसमेंट की आवाज़ नहीं आएगी। अब मैंने एक गेम लगाया है और आप खुद सुन सकते हैं कि कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है। खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।